أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تمام تعريفين الله کے لئے ہیں ہم اس کی تعریف کرتے ہیں اور اس سے مدد اور معافی طلب کرتے ہیں ہم پناہ مانگتے ہیں اللہ عز و جل کی خود کی برائیوں سے اور تمام برے کاموں سے جسے بھی اللہ کی ہدایت ملے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا اور جسے اللہ نے گمراہ کیا اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا ہم گواہی دیتے ہیں کہ عبادت کا اقدار صرف اللہ ہے اور کوئی اس کا شریک نہیں اور گواہی دیتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بندے اور رسول ہے اور اللہ اپنی سلامتی بھیجے اپنے آخری نبی پر ان کے اہل و عیال پر ان کے صحابہ پر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ لیس بامانیکم نہیں ہے تمہاری آرزوؤں پر یعنی مسلمانوں کو کہا جا رہا ہے کہ تمہاری آرزوؤں کے اوپر نہیں ہے ولا امانی اور نہ آرزوؤں پر آرزو کا کیا مطلب ہے آرزو کا مطلب ہے جھوٹی خواہش تمنائیں تو ولا امانی اور نہ آرزوؤں پر اہل کتاب اہل کتاب کی یعنی یہاں پر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جنت اور جہنم کا ملنا ہماری یا اہل کتاب کی آرزوؤں کے اوپر نہیں ہے یعنی ہم جو ہے سمجھتے ہیں کہ ہم کلمہ گو ہے ہم جنت میں چلے جائیں گے ڈیفینیٹلی جائیں گے لیکن کلمہ کے کئی کافی شرط ہے ایک کلمہ توحید ہمارا پورا کورس ہے آپ کو دیکھیے کہ ان کے شرائط کے اوپر پورے اترنا ہے تو صرف مسلمان ہونا یا مسلم گھر میں پیدا ہونا یا بون مسلم ہونا یا نیم سے ایک مسلم ہونے سے جو ہے آپ جنت میں نہیں جا سکتے اور کسی کو بھی ہم ڈکلیئر بھی نہیں کر سکتے کہ وہ فلاں جہنمی ہے تو یہاں پر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں نہ تمہاری آرزوؤں کے اوپر ہے نہ اہل کتاب کی آرزوؤں پر ہے اہل کتاب بھی جو ہے یہ سمجھتے ہیں کہ ہم تو اہل کتاب ہیں ہم جنتی ہے یا ہم عیسیٰ علیہ السلام کو ماننے والے ہیں ہم جنتی ہے یا عیسیٰ علیہ السلام جو ہے عیسائیوں کی طرف سے جو ہے سارے گناہ ان کے معاف ہو گئے کیونکہ وہ سولی پر چڑھ گئے ایسا کچھ نہیں ہے ایون مسلمان بھی کیا کرتے ہیں کہ فلاں کو فالو کر لیں گے تو جنت ہے وغیرہ وغیرہ عجیب عجیب قسم کے جو ہے آرزوئیں ہیں تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ نہ مسلمانوں کی آرزوؤں پر نہ اہل کتاب کی آرزوؤں پر ہے جنت اور جہنم کا ملنا لیکن جنت کسے ملے گی من یعمل سوءا جو کوئی کرے گا برا یجزا بھی بدلہ دیا جائے گا اس کے ساتھ ولا یجد له اور نہ پائے گا اپنے لیے من دون اللہ اللہ کے سوائے ولیوں ولا نصیرہ کوئی دوست اور نہ کوئی مددگار یعنی جو عذاب سے بچانے والا کون ہے اللہ تعالیٰ اکیلے ہیں تو یہاں پر ایمان کے بنا اچھے اعمال بھی جو ہے کیا ہو جائیں گے ضائع ہو جائیں گے اور جو برا کام کرے گا
मैंने अब अल्लाह ताला क्लियरली कह रहे हैं कि जो भी बुरा काम करेगा उसको बदला दिया जाएगा और अल्लाह के सिवाय कोई दोस्त नहीं जो है उसको मिलेगा। यानी जैसे कि कहते हैं कि वो फुलां बचा लेंगे, फुलां जो है को फॉलो करने से बच जाएंगे, लेकिन अल्लाह के अजाब से अगर अल्लाह ताला अजाब देना चाहे और अगर बुरा काम करने वाला है तो उसको कोई भी नहीं बचा सकता है। मैं अमल मिनस सालिहात, और जो कोई करेगा अच्छे अमल, और अच्छे अमल जो है हम कई दफ़ा इसको लिए हैं जो कुरान और सुन्नत से साबित हो, तो वो अच्छे अमल हैं। मिनस सालिहात, नेकियों में से। अब नेकियों में से यानी जो कुरान और सुन्नत के मुताबिक है और जो अल्लाह ताला को राज़ी करने वाले अमल है। अब देखिए, बहुत सारे अच्छे अमल हम अच्छे समझ के करते हैं, जैसे जागने की रात मानना, बिदतें करना, ग्यारहवीं कुंडे करना, ये सारी चीज़ें जो है कुरान और अहादीस से साबित नहीं है, तो ये अच्छे अमल में काउंट नहीं होंगे। जो हमको अच्छे लगते हैं वो अच्छे नहीं है, बल्कि जो कुरान और सुन्नत से साबित है वो अच्छे हैं। अब अच्छे अमल करने में मिन ज़करिन औ उंसा, ख्वाह वो मर्द हो या औरत, यानी नेक अमाल के करने में अज्र में फर्क नहीं होता। तो यानी अगर मर्द भी नेक अमल करता है तो उसको भी उतना ही अज्र मिलेगा, औरत भी नेक अमल करती है तो उसको भी अच्छा उसको भी जो है उसका अज्र मिलेगा। वह हुआ मोमिनुन, और वो मोमिन हो। अब यहाँ पर क्या है, नेक अमल के साथ साथ मोमिन होना, ईमान हो, जो है लाना, ये शर्त है। फउलाइका यदखुलूनल जन्ना, तो यही लोग दाखिल होंगे जन्नत में। वला युज़लमून नक़ीरा, और ना ज़ुल्म किए जाएंगे तिल बराबर। यानी यहाँ पर क्या बताया जा रहा है, एक दो तीन चीज़ें यहाँ पे नोट करने की है। एक तो ये है कि नेक अमल जो करने वाला है उसके आमाल जो है कबूल होंगे, वो जन्नत में जाने वाला है। बुरे अमल करने वाला जो है वो उसको अल्लाह ताला से कोई नहीं बचा सकता है। फिर उसके बाद नेक अमल करने वाले चाहे मर्द हो या औरत, दोनों को उतना ही अज्र मिलेगा, अज्र में कोई फ़र्क नहीं होगा। तीसरा क्या है, नेक अमल के कबूल होने के लिए ईमान शर्त है, वो जन्नत में दाखिल होगा और ना वो जुल्म किया जाएगा तिल बराबर। तो यहाँ पर क्या बताया जा रहा है, नेक अमल कबूल होने के लिए ईमान क्या है, शर्त है। तो अब यहाँ पर देखिए, अभी तक जितना हमने लिया है उसमें अमल का बदला जो है कब दिया जाएगा, यानी जो हम अमल करते हैं उसका बदला जो है क़यामत के दिन दिया जाएगा, वो रिजल्ट का दिन है ना। तो उस दिन अल्लाह ताला यहाँ पर कह रहे हैं जो हम तमन्ना करेंगे वो हमको नहीं मिलने वाला है। यानी हर कोई जो है तमन्ना करता है, ख्वाहिश करता है, आरजू करता है कि मुझे ये मिल जाए, मुझे वो मिल जाए, लेकिन अल्लाह ताला ये कह रहे हैं कि जन्नत चाहने से, आरजू करने से नहीं मिलती है। यानी जन्नत किसे मिलेगी, जो है नेक अमल करता है और ईमान के साथ नेक अमल करता है। लोग समझते हैं कि यानी कोई तमन्ना करने से या कोई अमल नहीं करके कोई शॉर्टकट ढूंढते हैं, जैसे फुला बुजुर्ग की सिफारिश से, फुला का पल्लू पकड़कर, फुला जमात से चिपटकर, या सिर्फ जो है किसी उम्मत से होने से, या कोई वजीफा या कलिमात से, या कोई जो है स्पेसिफिक वर्ड्स कुछ नंबर ऑफ टाइम्स पढ़ने से, या वॉट एवर यू डू। यानी ये कोई शॉर्टकट नहीं है, ईमान लाना है और कुरान और सुन्नत के मुताबिक जो है अमल करना है, तभी जो है क्या मिलेगी, जन्नत मिलेगी। सही मुस्लिम और तिर्मिदी की रिवायत है, यह आयत जब नाजिल हुई तो हम यानी सहाबा अकराम ने कहा हम सख्त रंज और गम में पड़ गए, इस आयत ने कुछ नहीं छोड़ा, हम जरा भी बुराई करेंगे तो वो बदला पाएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा फिक्र ना करो, अपनी ताकत के मुताबिक अमल करते रहो, जो दुनिया में तकलीफ होगी वो गुनाहों का कफारा होगा, ख्वाह वो पाँव में कांटा ही क्यों ना चुबा हो। तो लोगों को मायूस होने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर अमल यानी अच्छे अमाल के लिए उभारने के लिए ये आयत जो है नाजिल हुई है। एक और रिवायत में आता है कि एक मजलिस में मुसलमान यहूद नसारा बहस कर रहे थे कि पहले जन्नत में कौन दाखिल होगा। तो यहूद ने कहा कि मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से बात करते थे तो हम पहले दाखिल होंगे। ईसाइयों ने कहा कि ईसा अलैहिस्सलाम कलिमतुल्लाह है तो हम दाखिल होंगे। उम्मत मोहम्मदी ने कहा हम तो खातमुन नबी हमारे उम्मत में आए हैं तो हम होंगे। तो यहाँ पर अल्लाह ताला क्लियर कर रहे हैं जो बुरा करेगा वो उसका जो है बदला।
आएगा, और जब सजा मिल रही होगी कोई मदद करने नहीं आएगा, क्योंकि अल्लाह ताला से कोई नहीं बचा सकता है। यानी यहाँ पे लेसन हमको आयत में ये मिल रहा है कि अल्लाह ताला ने इस दुनिया को इम्तिहान की जगह बनाई है, तो इसमें इम्तिहान का रिजल्ट क़यामत के दिन मिलेगा, और यहाँ पर अल्लाह ताला हर तरह से आजमाएंगे, हर तरह से आजमाइश होगी, और जो तमाम आजमाइशों के बावजूद क्या करेगा, कुरान और सुन्नत के मुताबिक अमल करेगा और जो है कुरान और सुन्नत के ऊपर जमा हुआ रहेगा, तो उसके लिए जन्नत है अपनी आरजू से, अपने ख्वाहिशात के बिना पर जो है जन्नत नहीं मिल सकती है। फउलाइका यदखुलून अलजन्ना, तो यही लोग दाखिल होंगे जन्नत में, वला युज़लमून नक़ीरा, और न वो ज़ुल्म किए जाएंगे तिल बराबर। तो अब इस आयत में खुद की कमाई का जो है हमको खुद बदला मिलेगा, एक जर्रा भर भी हक तलफी नहीं होगी, क्योंकि वला युज़लमून नक़ीरा, जर्रा भर भी तिल बराबर भी जो है जुल्म नहीं होगा। तो इसलिए हम जो अपना अमल करते हैं उसका बदला हमको मिलेगा। फिर जजा सजा के मामले में औरत और मर्द में कोई फर्क नहीं होगा, और छोटी छोटी नेकी भी काउंट होगी। तो इससे हमको क्या पता चलता है वला युज़लमून नक़ीरा से, कि हमें किसी भी नेकी को छोटा नहीं समझना चाहिए। अगर हम किसी नेकी को छोटा समझते हैं तो फिर क्या होता है, यानी क्योंकि एवरी स्मॉल तिल बराबर भी नेकी जो है क्या होगी, काउंट होगी। तो किसी भी नेकी को छोटा नहीं समझना है। और फिर यहाँ पर यह भी पता चलता है कि कोई भी हमारे गुनाह का बोझ नहीं उठा सकता है, ना कोई पीर, ना कोई मुर्शद, ना कोई वली, या कोई भी बुजुर्ग कोई हमारी जो है गुनाहों का जो है बदला या फिर बोझ नहीं उठा सकता है। वमन अहसनु दीना, और कौन ज़्यादा अच्छा है दीन में, यानी दीन में जो अच्छा है उसकी क्वालिटीज़ कैसी होगी, मिम्मन अस्लम वजहहु लिल्लाह, उससे जो सुपुर्द कर दे अपने चेहरे को अल्लाह ताला के लिए, अपने चेहरे को यानी कम्प्लीटली अपनी ज़ात को अल्लाह ताला के लिए सुपुर्द कर दे। अब देखिए सबसे अच्छा कौन है, और अच्छा अहसन हम पहले भी ले चुके हैं, मुहसिन यानी ब्यूटिफुली। अब यहाँ पे कौन सबसे जो है एक तो ब्यूटिफुली करना है, और दूसरा जो है इसके बारे में हम हुस्न दो मायने आते हैं ना, एहसान हुस्न, और इस रूट के हसना के जो वर्ड्स आते हैं इस रूट से, एक तो ब्यूटिफुली करना है और एक तो जो है जितना करना है उससे ज़्यादा करना है, एहसान उसी से है ना। तो अब यहाँ पर कौन सबसे ज़्यादा अच्छा है, यानी अब यहाँ पर दीन में सबसे ज़्यादा अच्छा वो है जो मिम्मन अस्लम वजहहु लिल्लाह, उससे जो सुपुर्द कर दे अपने चेहरे को अल्लाह के लिए। तो अब यहाँ पर क्या है, ब्यूटिफुली अपने आप को अल्लाह ताला को सुपुर्द कर देना है, और जितना सुपुर्द करने का हुक्म है उससे भी ज्यादा सुपुर्द करना है। जैसे पांच वक्त की नमाजें फर्ज है तो सुन्नत नवाफिल तहज्जुद पढ़ने वाला है, और रमजान के रोजे फर्ज है तो और भी बढ़ चढ़ कर जो है नवाफिल रोजे रहने वाला है। तो यहाँ पर अल्लाह ताला कह रहे हैं, अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम के टाइम पर भी आया था देखिए, कि जो अल्लाह ताला को सुपुर्द करने वाले थे, तो शरीयत यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ साथ, क्योंकि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने क्या कहा था, अस्लमतु लिरब्बिल आलमीन। तो यहाँ पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कोई क्वेश्चन नहीं किया, पूरे का पूरा जो है अपने आप को अल्लाह ताला के लिए सुपुर्द कर दिया, अल्लाह ताला की किसी बात पर जो है क्वेश्चन नहीं किया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत के साथ साथ मिल्लत इब्राहिम में दाखिल होने वाला वो कौन होगा, अपने आप को पूरी तरीके से अल्लाह ताला को सुपुर्द करने वाला है। जैसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने क्या किया, अपने बेटे को, बीवी को छोड़ दिया, अपने चहीते बेटे को जुबा करने के लिए जो है तैयार हो गए थे, और फिर हनीफ भी जो वो थे सबसे कटकर सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए फर्माबरदार थे। तो उस तरह हमें भी जो है अपने आप को पूरे का पूरा अल्लाह ताला को सुपुर्द करना है। वह हुआ मुहसिन, और वो नेकोकार है, यानी वो इंसान जो अपने आप को पूरे का पूरा अल्लाह ताला को सुपुर्द कर दे और नेकोकार है। व तबिअ मिल्लत इब्राहीम हनीफा, और वो पैरवी करे तरीके की इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जो यकसू होकर। यानी अब आप देखिए इस तरह से हमें इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरह से तमाम चीज़ों को अल्लाह ताला के लिए छोड़कर, तमाम शरीकों को रिजेक्ट करके, जिस तरह अल्लाह ताला के खातिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम बादशाह से लड़ बैठे, वालिद से लड़ बैठे, तो उसी तरह
हमें भी क्या करना है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत पे फॉलो करना है, को फॉलो करना है, और उसके साथ साथ वह हुआ मुहसिन वत्तबअ मिल्लत इब्राहीम हनीफा, तमाम चीज़ों से अपने आप को काट कर अल्लाह के हुक्म पर अस्लमतु लिरब्बिल आलमीन, अल्लाह ताला ने मुझे हुक्म दिया उसके लिए सब कुछ छोड़ देना है। तो यहाँ पर क्योंकि देखिए यहूद और ईसाई भी जो है वो क्लेम करते थे कि वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मिल्लत के ऊपर है, तो यहाँ पर मुसलमानों को, यहूद को, ईसाई को, सबको ये कहा जा रहा है कि अगर तुम क्लेम करते हो कि तुम मिल्लत इब्राहिम पर हो तो तुम क्या करो, इस तरह से सबको छोड़कर सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला के लिए यकसू हो जाओ। वत्तखज़ा, और बना लिया अल्लाह, अल्लाह ताला ने इब्राहिम इब्राहिम अलैहिस्सलाम को खलीला दोस्त। वलिल्लाहि मा फिस समावाती, और अल्लाह के लिए है जो आसमानों में है, वमा और फिल अर्द जमीन में, वकान अल्लाह बिकुल्ली शैइन मुहीता, और है अल्लाह ताला हर चीज को घेरने वाला, यानी अल्लाह ताला हर चीज को घेरने वाले हैं, सब अल्लाह ताला के उसमें है, कहां से एटम से लेके यूनिवर्स तक, जिंदगी से मौत तक, सब चीज अल्लाह ताला के घेरे में है। जब सब चीज अल्लाह ताला के घेरे में है तो फिर हमें क्या करना है, अपने आप को अल्लाह ताला को सुपुर्द कर देना है, पूरे के पूरे अल्लाह ताला के लिए हो जाना है। वयस्तफ्तूनका, और वो फतवा पूछते हैं आपसे। फतवा क्या मतलब है, फतवा के लघवी मायने हैं मुश्किल बात का हल दरियाफ्त करना। शरीयत में किसी चीज के बारे में शरई हुक्म दरियाफ्त करने के मायने फतवा है। तो वो आपसे फतवा पूछते हैं फिन निसाई, औरतों के बारे में। अब देखिए ये तो है ही सूरतुन निसा, और इस सूरत के स्टार्टिंग में से ही जो है औरतों से अदल, औरतों से इंसाफ, अदल के साथ, यानी अगर चार शादियां भी हो रही है तो जो है अदल करना है, सारी चीजें यहाँ पर आई है। तो अब जो है सहाबा कराम क्या करते हैं, औरतों के बारे में फतवा पूछते हैं। कुलिल्लाहु युफ्तीकुम, कह दीजिए अल्लाह ताला फतवा देता है तुमको। अब अल्लाह ताला खुद फतवा दे रहे हैं, जबकि पूछा किससे जा रहा है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा जा रहा है। फी हिन्ना, इनके बारे में, किनके, औरतों के बारे में। वमा युतला, और जो पढ़ा जाता है, अलैकुम तुम पर, फिल किताबी किताब में, फी यतामा यतीम, अन्निसाई लड़कियों के बारे में। यानी अब यहाँ पर औरतें जो है क्या होती है, वैसे भी कमजोर होती है, और फिर यतीम तो बेचारी बाप नहीं होता है तो और भी कमजोर होती है। अल्लाती, वो जो ला तू नहुन्ना, नहीं तुम देते उनको, मा कुतिब लहुन्ना, जो लिखा गया है उनके लिए। पहले क्या होता था, विरासत में औरतों को कोई हिस्सा नहीं मिलता था, चाहे वो बेवा हो या यतीम लड़कियां हो, और यानी उनको किसी भी तरीके का जो है, यानी जो जंग में पार्टिसिपेट करने के लायक नहीं होते थे उनको, तो औरतें तो नहीं करती थी ना पार्टिसिपेट, तो उनको, या जो भी जंग में पार्टिसिपेट नहीं करता था उनको जो है क्या करता था कि कोई विरासत में हिस्सा नहीं मिलता था। और ना कि सिर्फ औरतों को विरासत में हिस्सा नहीं मिलता था, लेकिन उनको ज़बरदस्ती उल्टा जो है माल की तरह तकसीम कर दिया जाता था। तो अब होता यह था कि कोई आदमी अगर मर जाता तो उसके वारिस जो है उसकी बीवियों को भी विरासत की तरह तकसीम कर लेते थे, यहाँ तक कि खुद बेटों से भी जो है, बेटे भी जो है अपने बाप की जो बीवियाँ होती थी उनसे निकाह कर लेते थे, उनको उनका माल भी रख लेते थे, उनको मेहर भी नहीं देते थे, और उनको उनका निकाह, उनसे निकाह भी कर लेते थे। तो उनके बारे में यहाँ जो है अल्लाह ताला कह रहे हैं कि औरतों के बारे में जो है, जो यतीम हैं, जो लड़कियां हैं, वो जो नहीं तुम देते उनको, जो लिखा गया उनके लिए, यानी तुम उनसे ज़बरदस्ती जबरन निकाह भी कर लेते, और जो अल्लाह ताला ने लिखा है, यानी एक तो उनकी विरासत में जो हक लिखा है वो भी नहीं देते, और उनसे निकाह करके उनसे मेहर भी नहीं देते। वह तरगबूना, और तुम रगबत करते हो, अंग तंकिहुन्ना, कि तुम निकाह कर लो उनसे, यानी तुम वो अच्छी नहीं लगती है तो भी निकाह कर लेते हो। यानी अब यहाँ पे इसके बारे में थोड़ा सा डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है। वतरगबूना अंग तंकिहुन्ना, और तुम रगबत करते हो कि तुम निकाह कर लो उनसे, इसमें जो है टू ओपिनियंस ये है, एक के वो तुमको पसंद है और तुम उनसे निकाह कर लेते हो, तो वो पसंद है तुम निकाह कर लेते हो लेकिन मेहर नहीं देते हो। फिर दूसरा, जिससे रगबत नहीं है उनसे भी निकाह कर लेते हो क्योंकि उनके पास माल बहुत है। तो अब यहाँ पर जो है ये बात बताई जा रही है कि
एक तो तुम उनको पसंद करते हो, निकाह कर लेते हो लेकिन मेहर नहीं देते हो, दूसरा तुमको पसंद नहीं है लेकिन उनसे माल के खातिर मोहब्बत कर लेते हो, वल मुस्तदअफीना और कमजोर समझे जाने वाले यानी जो यतीम है, माजूर है, बीमार है, तो उनके साथ भी तुम इंसाफ नहीं करते हो, तो उनके साथ भी इंसाफ की याद दहानी की जा रही है, मिनल विल्दान बच्चों में से, अं तकुमु और ये कि तुम कायम रहो, लिल यतामा यतीमों के लिए, बिल्कुल इंसाफ पर, यानी यहाँ पर इंसाफ पर कायम रहो, यानी एक तो जो है विरासत के बारे में भी इंसाफ पर कायम रहो और औरतों को मेहर देने पर भी जो है इंसाफ पर कायम रहो। और एक और चीज़ ये है कि बिगिनिंग ऑफ सूरत में जो है क्या हुआ था कि सूरत निसा जब स्टार्ट हुई थी तो यतीमों के बारे में इंसाफ के बारे में अहकाम आए थे ना, तो लोग क्या करने लगे, यतीमों के साथ निकाह ही नहीं करने लगे ताकि कोई मुश्किल में नहीं पड़े, कोई आजमाइश में नहीं पड़े, अल्लाह ताला की तरफ से सवाल भी ना हो, तो अल्लाह ताला कह रहे ऐसा भी मत करो, उनके साथ जो है निकाह करो लेकिन उनका जो मेहर है वो उनको दे दो, वमा तफअलूना मिन खैर और जो तुम करोगे नेकी में से, यानी एक तो कोई भी नेकी अपार्ट फ्रॉम जो यहाँ पे अहकाम है उसके अलावा पर इंसाफ यतीमों के साथ, औरतों के साथ या किसी और के साथ भी नेकी करोगे तो फिर फ़इन्नल्लाह काना बिहि अलीमा तो बेशक अल्लाह ताला है उसको जानने वाला, व इन इमरअतुन और अगर कोई औरत खाफत डरती हो, मिम बालिहा अपने शोहर से, नुशूजा सरकशी से या बदसलूकी से, औ इरादा या बेरुखी से, ला जुनाह तो नहीं कोई गुनाह, अलैहिमा उन दोनों पर, अन युस्लिहा के वो इस्लाह कर ले, बैनहुमा आपस में, सुलहा सुलह करना, वस्सुलहु खैर और सुलह बेहतर है, यानी अब सुलह बेहतर है क्यों कहा गया जा रहा है, सुलह जो है नफ्स के ऊपर बहुत भारी है लेकिन बेहतर है, वहबीरतिल अंफुस शह और मौजूद रखा गया है नफ्सों में बुख्ल को, यानी नफ्सों में सेल्फिशनेस को जो है रखा गया है। पहले जो है अगर औरत की तरफ से सरकशी आई तो मर्दों को क्या हुक्म था, यानी मर्द औरत की सरकशी क्या है, मर्द को कवाम नहीं मानना, खुद जो है कवाम बनना चाहना या दीन के खिलाफ कोई काम करना जैसे नमाज नहीं पढ़ना, रोज़ा नहीं रखना, हिजाब नहीं करना, अपने शोहर का हक नहीं अदा करना या फिर किसी भी तरह का इस तरह से जो है सरकशी औरत करे तो फिर मर्दों को क्या हुक्म दिया गया था, पहले वाज़ नसीहत करना, अच्छे से समझाना, उसके बाद बिस्तर अलग करना, उसके बाद हर हल्का सा जो है मारना। अब यहाँ पर मर्दों का नुशूज अगर हो, मर्द अगर बदसलूकी करे या फिर जो है सरकशी करे या फिर बेरुखी करे या मर्द जो है औरत को पसंद नहीं है या फिर कुछ ऐसा काम करे जिसकी वजह से औरत हर्ट हो, जैसे हो सकता है मर्द को एक से ज़ायद बीवियाँ हैं तो वो दूसरी की तरफ झुक रहा है या फिर कुछ इस तरह की चीज़ हो या फिर औरत को जो है सपोर्ट चाहिए और मर्द जो है, हो सकता है औरत जो है बूढ़ी है या मरीज है या दोनों मियां बीवी का मिजाज नहीं मिलता या दोनों की का जो है कंपैटिबिलिटी नहीं है, तो मर्द क्या करता है इसके साथ कुछ बदसलूकी करता है जैसे गाली गलौज करना या फिर इसका हक नहीं अदा करना या फिर जो है इसको हर्ट करना या किसी तरह से जो है औरत अपने शोहर से खुश नहीं है, तो फिर औरत क्या करे, औरत तो कमज़ोर है वो मार नहीं सकती। अब उसके पास जो है दो ऑप्शंस है, एक ऑप्शन ये है कि वो खुला ले ले अलग हो जाए या फिर एक सेकेंड ऑप्शन ये है कि औरत कुछ टर्म्स के ऊपर राजी हो जाए, कुछ टर्म्स के ऊपर राजी हो जाए यानी औरत के लिए जो है एक शोहर का घर होना, शोहर का नाम होना, शोहर उसकी फाइनेंशियल रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाना, ये जो है एक बहुत बड़ा एडवांटेज है औरत के लिए। तो यहाँ पर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अगर किसी वजह से शोहर उसका हक नहीं अदा करता है तो कुछ टर्म्स पे औरत राजी हो सकती है, कैसे कि ओके ठीक है मैं यहाँ पर कॉम्प्रोमाइज़ करती हूँ, मैं बीमार हूँ या मैं बूढ़ी हूँ या मैं कमज़ोर हूँ या फिर तुमको दूसरी बीवी पसंद है तो ओके फाइन तुम दूसरी बीवी के साथ रहो और मुझे जो है फाइनेंशियल सिक्योरिटी दो, घर दो या कभी कभी मेरे पास विजिट करो
या सिर्फ मुझे निकाह में रहने दो या कुछ गिव अप करके जो है वो स्टिल निकाह में शौहर के रह सकती है। तो ये एक ऑप्शन जो है औरत को यहाँ पर दिया गया है। हालांकि एक से ज्यादा बीवियां हैं तो दोनों के बीच में नाइट्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज पूरे पूरे डिवाइड करना है, लेकिन किसी वजह से मर्द जो है वो करता है तो औरत अपने कुछ टर्म्स पर जो है कॉम्प्रोमाइज करके जो है मर्द के साथ फिर भी उस रिश्ते में। आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा इस आयत का मतलब ये बयान फरमाती है कि मिसाल के तौर पर एक शख्स के पास औरत हो जिससे वो कोई मेल जोल ना रखता हो और इसे छोड़ देना चाहे और औरत कहे कि अच्छा मैं तुम्हें अपनी बारी या नान नफ़ा माफ़ कर देती हूँ मगर मुझे तलाक ना दे। ये आयत जो है इसके मायने जो है ये आते हैं, ये बुखारी रिवायत है। और अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि सैयदा सौदा रदी अल्लाह ताला अन्हा को अंदेशा हुआ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हें तलाक ना दे दें, तो उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा मुझे तलाक ना दीजिए, अपने पास ही रखिए और मैं अपनी बारी आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा को दे देती हूँ। चुनाचे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा ही किया। उस वक्त ये आयत नाजिल हुई। गोया मियाँ बीवी जिस शर्त पर भी सुलह कर ले वो जायज है, तिर्मिदी की रिवायत है। तो इस तरह जो है औरत कुछ टर्म्स पर जो है कॉम्प्रोमाइज करके कुछ जो है अपना हक छोड़कर जो है क्या कर सकती है, उस निकाह को कंटिन्यू कर सकती है। और अल्लाह ताला कह रहे हैं कि हमेशा सुलह बेहतर है। वह उहदिरत तिल अंफुस शह और मौजूद रखा गया है नफ्सों में बुख्ल को। यानी अल्लाह ताला कह रहे हैं कि सुलह ईजी नहीं है क्योंकि बुख्ल जो है बुख्ल यानी सेल्फिशनेस बेसिकली, यहाँ पे अपना हक छोड़ना दिल बड़ा करना ये जो है कोई छोटी बात नहीं है, बहुत बड़ी बात है। तो फिर ये रखा गया है बट इट इज ऑलवेज बेटर कि जो है सुलह कर लो। वो इन तहसीनों और अगर तुम एहसान करो, एहसान का मतलब क्या है, खुद के हक से कम लेना और सामने वाले के हक से ज्यादा देना। तो तुम इस तरह अपने हक से कम लो और सामने वाले के हक से ज्यादा दो तो वो बेहतर है। वो इन तहसीनों वतत्तको और तुम तखवा इख्तियार करो, फइन्नल्लाह काना बिमा तअमलूना खबीरा, तो बेशक अल्लाह ताला है साथ उसके जो तुम अमल करते हो बाखबर, यानी जो भी तुम अमल करते हो वो उसका अजर जाया नहीं जाएगा क्योंकि अल्लाह ताला को तुम्हारे हर अमल की खबर है, चाहे वो छोटे से लेकर बड़े अमल तक हो, चाहे वो जो है शोहर और बी के बीच में दिल बड़ा करने वाला हो या चाहे किसी के साथ एहसान करने वाला हो। वलंग तस्तियाउ और हरगिज़ नहीं तुम इस्तेतात रखोगे अं ताअदिलू के तुम अदल करो, बैनन निसाई औरतों के दरमियान, वलो हरस तुम अगर और अगरचे तुम हिर्स रखो या हरीस हो, फला तमीलू तो ना तुम माइल हो जाओ, कुल्ला पूरी तरह अलमैली माइल होना, फतज़रूहा के तुम छोड़ दो उसको, मुअल्लका की तरह या लटकी हुई की तरह। यानी अब यहाँ पर अल्लाह ताला कह रहे कि अगर दो बीवियाँ हैं तो ये हो ही नहीं सकता कि तुम दोनों के बीच में अदल करो। यानी कोई हो सकता है खूबसूरत हो, कोई हो सकता है कि आदत की अच्छी हो, कोई हो सकता है कि मामले बेहतरीन तरीके से करती हो, कोई हो सकता है कि ज़्यादा ख्याल रखने वाली हो, कोई हो सकता है कि उम्र में तुमको पसंद हो, कोई हो सकता है सेहत और काबिलियत में तुमको पसंद हो। तो इन चीज़ों की वजह से दोनों के बीच में कम्प्लीट अदल करना ये पॉसिबल नहीं है। तो क्या तुम क्या एक को मुअल्लका छोड़ दोगे? नहीं। मुअल्लका का मतलब क्या है? शादीशुदा होते हुए वो शादीशुदा नहीं होना, लटकी हुई होना, ना वो शादीशुदा हो ना वो डिवोर्सी हो ना बेवा हो, बीच में लटकी हुई। तो इस तरह एक को लटकी हुई मत छोड़ो। और फिर हदीस में आता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जिस शख्स की दो बीवियां हों और वो उनमें से किसी एक की तरफ झुक गया तो कयामत के दिन इस हाल में आएगा कि वो आधे धड़ के साथ आएगा। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है की आदत ये थी कि असर के बाद अपनी तमाम बीवियों के पास जाया करते थे और जब आप बीमार हुए तो बाकी बीवियों से इजाज़त लेकर आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा के पास क़याम किया और सब ने इजाज़त दे दी। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है हर बीवी के का एक दिन जो है फिक्स्ड होता था। तो इस तरह और इंसान की अगर दो बीवियां हों तो अल्टरनेट डे एक के पास एक दिन एक के पास एक दिन जो है वो करेगा। तो इंक्लिनेशन एक की तरफ एफेक्शन वाइज हो जो है हो सकता है, इसकी पूछ नहीं होगी,
यहाँ पर ये आयत में ये जो बताया जा रहा है कि हरगिज तुम जो है जितना भी चाहो एक की तरफ तुम झुकोगे ही, ये इंक्लिनेशन होगा लव एंड अफेक्शन में, इसकी पूछ नहीं होगी। लेकिन यहाँ पर जो आधे धड़ वाली बात है, जो पूछ वाली बात है, वो पैसे स्पेंड करने में, नान वनफे में, ख्याल रखने में, घर में अपनी रात स्पेंड करने में, बीवी के साथ बारी देने में, इसमें जो है इसकी पूछ जो है होगी यहाँ पर, इसका यहाँ पर बताया जा रहा है। हमारे पास दारुल अरकम की तरफ से निकाह और तलाक के अहकामात तो और मसाइल पूरा कोर्स है। आई रिक्वेस्ट तफसीर के जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो बिल्कुल करिए आप लोग, क्योंकि उसमें जो है बहुत छोटी छोटी सी डिटेल्स दी गई है। इट्स वेरी डिफिकल्ट फॉर मी टू कवर हियर, तो प्लीज़ जो है आप लोग ज़रूर रजिस्टर करवाइए और वो कोर्स ज़रूर ज्वाइन करिए। फिर वह इन तुसलिहु, और अगर तुम इस्लाह करो, यानी जो एक को मुअल्लका छोड़ दिया था उसके साथ इस्लाह कर लो, उसका उसके साथ मामला दुरुस्त कर लो। वह तत्तको, और तुम तख्वा इख्तियार करो। फ़इन्नल्लाह काना गफूरुर रहीमा, तो बेशक अल्लाह ताला है गफूरुर रहीम। व इन यतफर्रुका, और अगर वो दोनों अलग हो जाए, युग्निल्लाह गनी कर देगा अल्लाह ताला कुल्लम मिन सआतिही, हर एक को अपनी वुसत से। यानी अब अल्लाह ताला यहाँ पर कह रहे हैं कि अगर एक दूसरे की नहीं बनी, क्योंकि शादी का मकसद क्या है, शादी का मकसद, निकाह का मकसद है मोहब्बत, केयर, परवाह, शेयर करना। अगर औरत को ये सब नहीं मिलता है तो फिर औरत क्या कर सकती है कि सबसे पहले तो सुलह बेहतर है, क्योंकि पिछली आयतों में बताया कि सुलह बेहतर है। तो परेशान मत हो, ऐसा नहीं है कि ज़िंदगी भर जो है अगर किसी गलत इंसान से, गलत इंसान तो इंसान कोई गलत नहीं होता, लेकिन कंपैटिबिलिटी नहीं है, एक दूसरे से नहीं बनती है, और जो निकाह के मकासद है तो फिर वो पूरे नहीं होते हैं, तो फिर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ज़िंदगी भर इसी सज़ा, इसी पेन में गुजारने की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह ताला कह रहे हैं फर्स्ट चीज़ है कि सुलह बेहतर है, सुलह इज़ ऑलवेज बेटर। लेकिन अगर फिर वो अलग होना चाहे तो फिर अल्लाह ताला हर एक को अपनी वुसत से क्या कर देगा, गनी कर देगा। क्योंकि एक तो ये है कि इंसान ये समझता है कि मैं इसको छोड़ दूंगा तो कैसा होगा आगे जाकर के, अल्लाह ताला कह रहे कोई परेशान मत हो, अल्लाह ताला जो है तुम्हें नवाजने वाला है, अल्लाह ताला तुम्हें और बेटर पार्टनर भी दे सकता है। वकान अल्लाह वासिअन हकीमा, और है अल्लाह ताला वुसत वाला, हिकमत वाला। यानी अल्लाह ताला जो है बहुत वुसत वाले हैं, तुमको जितना चाहे जो है वो नवाज सकते हैं। क्योंकि एक हदीस में आता है, हदीस कुदसी है, ए जिनो इंस तुम सारे के सारे अपना सब कुछ कुछ मांगो, मैं सबकी ख्वाहिशात पूरा कर दूंगा, फिर भी मेरे खजानों में कमी नहीं आएगी, मगर इतनी जब सुई को समुंदर में डुबो के पानी समुंदर से कम हो। तो यानी अल्लाह ताला इतना वसी करने वाले है कि सबको हर चीज नवाजने के बाद भी अल्लाह ताला के खजानों में सिर्फ इतनी कमी होगी जैसे सुई को पानी में डुबोकर निकाला। तो अब यहाँ पर अल्लाह ताला को पता है, बट अल्लाह ताला की हिकमत है कि किसको कब कितना देना है वो अल्लाह ताला को मालूम है। तो अब अल्लाह ताला कह रहे हैं कि डरो मत, पहले तो जो है मियाँ बीवी में जब दोनों तरफ से बता दिया गया कि अगर मर्द डरता है तो फिर क्या करो, बाजू नसीहत करो, बिस्तर करो, हल्का संभालो, औरत डरती है तो फिर उसके पास जो है दो ऑप्शन है। एक फर्स्ट ऑप्शन क्या है, सुलह करो, अपना कुछ हक देकर जो है स्टिल इफ यू वॉन्ट टू कंटिन्यू इन दैट निकाह दैट इज बेटर। लेकिन अगर सुलह नहीं करना चाहते हो, अलग होना चाहते हो, यू हैव दैट ऑप्शन ऑल्सो, अल्लाह ताला जो है दोनों को बेटर पार्टनर दे देगा। वलिल्लाहि मा फिस समावाती व मा फिल अर्ज, और अल्लाह के लिए है जो आसमानों में है और जो जमीन में। वलकद वसीना, और अलबत्ता तहकीक वसीयत की हमने अल्लज़ीना उन लोगों को, पूतू जो दिए गए, अलकिताब किताब, मिन कबलिकुम तुमसे पहले, व इयाकुम और तुमको भी, अनित्तकुल्लाह के तकवा करो अल्लाह ताला का। अब ये तमाम मामले जो है इस्लाह सुलह कॉम्प्रोमाइज सब में क्या चीज़ की ज़रूरत है, बेसिकली तखवे की ज़रूरत है। तो यहाँ पर तखवा करो, व इन तक फुरु, और अगर तुम कुफ्र करोगे, फ़इन्न लिल्लाहि मा फिस समावाती व मा फिल अर्ध, तो बेशक अल्लाह के लिए है जो आसमानों में है और जो ज़मीन में। वह अल्लाह गनीयन हमीदा, और है अल्लाह ताला बेनियाज तारीफ वाला। यानी अब अल्लाह ताला यहाँ पर ये कह रहे हैं कि तुम्हारे तकवे की, तुम्हारे फरमा बरदारी की अल्लाह ताला को जरूरत नहीं है, अल्लाह ताला बहुत गनी है, अल्लाह ताला के पास जो आसमान और जमीन में सब कुछ जो है वो अल्लाह ताला के उसमें ही है,
अल्लाह ताला का ही है और अल्लाह ताला खुद से खुद तारीफ वाले हैं। हमीदा में खुद से खुद तारीफ वाले हैं। तुम्हारी तारीफ की भी अल्लाह ताला को ज़रूरत नहीं है, तुम्हारे तकवे की भी अल्लाह ताला को ज़रूरत नहीं है। अगर तुम तखवा करते हो और सारे मामले बेहतर करते हो, तुम्हारे लिए तुम्हारी आखरत के लिए बेटर है। हदीस में हदीस खुदसी है, अल्लाह ताला फरमाते हैं, ए मेरे बंदो, अगर तुम्हारे अगले पिछले इंसान सब के सब सबसे ज़्यादा मुत्तकी आदमी के दिल की तरह हो जाए, इससे मेरी सल्तनत में कोई इजाफा ना होगा। ए मेरे बंदो, अगर तुम्हारे अगले पिछले जिन और इन सब के सब सबसे फाजिर आदमी की तरह हो जाओगे, तो इससे मेरी सल्तनत में कोई कमी नहीं होगी। इससे हमें जो है अल्लाह ताला हमसे कितने बेनियाज है और हमारी इबादत की, हमारे तकवे की अल्लाह ताला को कोई ज़रूरत नहीं है, यहाँ से हमको पता चलता है। वलिल्लाहि मा फिस समावाती, और अल्लाह के लिए है जो कुछ आसमानों में है। अब देखिए यहाँ पे थर्ड टाइम आ गया है वलिल्लाहि मा फिस समावाती, तो अल्लाह के लिए है जो कुछ आसमानों में है, वमा फिल अर्द, और जो ज़मीन में है, वह कफा बिल्लाहि वकीला, और काफ़ी है अल्लाह ताला कारसाज यानी सारे काम बनाने वाला अल्लाह ताला है। यशा युज़हिबकुम अय्युहन्नास, अगर वो चाहे वो ले जाए तुमको ए लोगों, वयाति बि आखिरीन, और ले आए दूसरों को। यानी अब अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अगर अल्लाह ताला चाहे तुम्हारी पूरी नस्ल को ख़त्म करके नई नस्ल ला सकता है। वकान अल्लाह अला ज़ालिका क़दीरा, और है अल्लाह ताला इस पर क़ादिर। यानी अल्लाह ताला बिल्कुल क़ादिर है। अब आप देखिए जिस तरह अल्लाह ताला ने पहले यहूद को क्या किया था, इमामत दी थी और एक वो दिया था, लेकिन उसके बाद क्या हुआ, अल्लाह ताला ने उम्मत मोहम्मदी को दिया, और कई ऐसे उम्मतें हैं जिनको कम्प्लीटली अल्लाह ताला ने वाइप आउट किया। तो अब अल्लाह ताला अगर चाहे तो तुमको वाइप आउट करके फिर किसी और को ला सकता है, और इसके ऊपर अल्लाह ताला कुदरत रखने वाले हैं। मंकाना युरीदू, जो कोई है इरादा रखता या चाहता, सवाब दुनिया, दुनिया के सवाब का, फ़इंदल्लाही सवाब दुनिया वल आखिरा, तो अल्लाह ताला के पास है सवाब दुनिया और आखिरत का। वकान अल्लाह समीअन बसीरा, और है अल्लाह ताला सुनने वाला देखने वाला। यानी यहाँ पर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि तुम दुनिया के फ़ायदों के लिए क्यों सिर्फ काम करते हो, अल्लाह के पास तो दुनिया के भी फ़ायदे हैं और आखिरत के भी है, तो दोनों के लिए मेहनत करो, दोनों मांगो, दोनों तलब करो, अल्लाह ताला सुनने वाला है। तुमको सिर्फ मांगना है, तुम सिर्फ जो है दुनिया के फ़ायदे के लिए मेहनत मत करो, लेकिन आखिरत के फ़ायदे के लिए भी मेहनत करो, तो अल्लाह ताला क्या करेंगे, तुमको दुनिया भी देंगे और आखिरत भी देंगे। एक होता है हम काम जो है दुनिया के लिए करते हैं तो हमको सिर्फ दुनिया मिलती है, आखिरत के लिए काम करते हैं तो सिर्फ आखिरत मिलती है, लेकिन तुम जो है दुनिया और आखिरत दोनों भी अल्लाह ताला देने वाले हैं, दोनों भी अल्लाह ताला की रजामंदी के लिए करो।